रेलवे खसारे में जा रही है, ट्रेन लेट है। रेलवे के बारे में ये दो बातें ऐसी हैं जो हम बचपन से ही सुनते आ रहे हैं। ये खसारा मुनाफे में कब तब्दील होगा? ट्रेनें अपने वक्त पर कब आ जा सकेंगी? शायद हमारे बच्चे भी इस खुशखबरी से महरूम ही रहें। आजकल रेलवे स्टेशन पर ट्रेन की ताखीर से आमद और रवानगी पर मुसाफिरों का स्टेशन मास्टर के दफ्तर का घेराव और तोड़-फोड़ के ऐसे मनाजिर तकरीबन रोजाना ही देखने को मिलते हैं। मुसाफिरों का कहना है कि गर्मी के इस मौसम में खास तौर पर खवातीन और बच्चों के साथ सफर करना इंतहाई दुश्वार होता है और रही सही कसर ट्रेन की ताखीर से पूरी हो जाती है। लोग इतने बच्चे परेशान स्टेशन के ऊपर, इसका मुतबादल कौन करेगा? वजीर रेलवे, स्टेशन मास्टर नहीं करेगा, वजीर रेलवे करेगा। वो आकर यहाँ अगर देखे कि आवाम की परेशानी क्या है, वो अपने एसी के कमरे से बाहर निकले, उसका हक बनता है वजीर रेलवे का। नहीं तो अपनी सीट छोड़े, क्योंकि वो सीट छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। उसको प्राडो मिली हुई है, उसके घर में एसी का जनरेटर लगा हुआ है, इसलिए वो छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। 1.5 घंटा ये वहाँ पे खड़ी रही है रेलवे कैंट स्टेशन पे। मुल्तान 2 घंटे खड़ी रही है, 8 घंटे लेट है। अगर 7-7 घंटे अगर हमें ये इंतजार करना पड़ेगा तो मेरा ख्याल है हमारे लिए बड़े अफसोस की बात है। हमें नहीं पता चलता कि ये कैसी रेलवे का निज़ाम चल रहा है। बहुत परेशानी हुई है, गर्मी बहुत है, शिद्दत की गर्मी है कि बच्चे तंग हो रहे हैं, लोगों पे लोग चढ़े हुए हैं। 4:45 बजे के स्टेशन पे आए हुए हैं और 6 बजे का टाइम है इसका, 4 घंटे लेट है। कोई काम नहीं करते ये लोग। एक वजीर बना दिया, उसको पता ही नहीं कि मैंने करना क्या, और वो जनाब वजारत लेके बैठे हुए चुप करके। रेलवे स्टेशन पर मौजूद रेलवेज का अकलौता तर्जुमान यानी बेचारा स्टेशन मास्टर इस सूरत हाल से सख्त परेशान है। उसका कहना है कि महकमे के पास वसाइल की कमी है, जिसकी वजह से ट्रेनें लेट हो रही हैं। वजह सर यही है कि वो कुछ इंजन जो है ना वो प्रॉब्लम कर रहे हैं। लोकोमोटिव पावर्स में ही मसला है सर, इंजन में। लोकोमोटिव जो है ना हमारे पास वो कम है, शॉर्ट है, उसकी वजह से सर ये सारी प्रॉब्लम। ट्रेन ड्राइवर भी इस मसले से परेशान और मजबूर हैं। उनका कहना है कि जब तक उनको ट्रैक क्लियर और सिग्नल ग्रीन नहीं मिलता, वो ट्रेन को 1 इंच भी हरकत नहीं दे सकते। सिग्नल डाउन होगा तो हम चलेंगे, अगर सिग्नल डेंजर है तो हम नहीं चल सकते। अवाम का कहना है कि वजीर रेलवे सिर्फ नाम के वजीर हैं। उनको रेलवे के मसाइल और उनके हल से कोई दिलचस्पी नहीं। उनका कहना है कि बड़े बड़े एयर कंडीशन हॉलों में मीटिंग्स और प्रेस कॉन्फ्रेंस करने और ज़बानी जमा खर्च करने की बजाय वजीर मौसूफ कभी स्टेशन पर भी आने की जहमत करें। लेकिन भोले अवाम को कौन बताए कि जिस वजीर साहब की वो बात कर रहे हैं, उनके तो प्रोटोकॉल की गाड़ी भी उनकी नजरों के सामने धक्के से स्टार्ट होती है और वो कुछ नहीं कर पाते। रेलवे के इतने बड़े निजाम को कैसे चलाएं? वजारत रेलवे की अदम दिलचस्पी के बायस जहां ये महकमा दूसरे मसाइल से दो चार है, वहीं पर ट्रेनों का लेट होना भी मामूल बन चुका है। अपने फ़राइज़ मनसबी दियानतदाराना तौर पर अदा किए बगैर इस मसले का हल नामुमकिन है। कैमरामैन हाफिज बाबर के साथ रिफत अब्बास, सिटी 42।